तो गाइस माय यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि सनेडो कैसे चलाते हैं फ्लावर में अपने ज़्यादा हटाने वाले हैं। देखो और ये ओनली फ्लावर वेलू भी लेनी चाहिए और ये इसको सही तरीके से ये हमारा बड़ा वाला फ्लावर है। ऐसे चलाने का और उसमें गाड़ियाँ भी कम लगता है और हमारी मेहनत भी थोड़ी बच जाती है। ऐसा थोड़ा जुगाड़ करना पड़ता है हमको। ये इसमें जो मोटी तो कैसे चल रही है कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।